क्या आपने कभी ये स्वीट कॉर्न इडली ट्राई किया है? तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले स्वीट कॉर्न में एक मिर्ची डाल के इसे दरदरा पीस लेंगे। साथ में 1 कप सूजी को हल्का सा भून लेना है। अब कॉर्न में सूजी डालेंगे, साथ में डालेंगे 3 बड़ा चम्मच दही। अब इसके लिए एक तड़का बनाएंगे। पैन में लेंगे तेल, चना दाल, उड़द दाल, राई, कड़ी पत्ता, काजू। तड़के को डालेंगे, साथ में डालेंगे नमक, पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे कवर करके कम से कम आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रखेंगे। आधे घंटे बाद हमारा बैटर रेडी हो चुका है। इसमें इनो डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसकी इडलियाँ बनाएंगे। इसकी इडलियाँ आज हम इडली के स्टैंड में नहीं बल्कि जो कॉर्न के पत्ते होते हैं ना उसी में बनाएंगे। 7 से 8 मिनट के लिए इसे स्टीम कर लेंगे और ये हमारी स्वीट कॉर्न इडलियाँ बनके रेडी है। ट्रस्ट मी, ये खाने में इतनी स्वादिष्ट लगती है ना कि एक बार आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। बाय बाय।